यदा हि धर्मस्य जब जब धर्म की हानि होती है, ग्लानिर्भवति भारत जब जब अधर्म बढ़ता है, अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। तब तब मैं आता हूँ। परित्राणाय साधूनां सज्जन लोगों की रक्षा के लिए मैं आता हूँ। विनाशाय च दुष्कृतां दुष्टों का विनाश करने के लिए मैं आता हूँ। धर्म संस्थापनार्थाय धर्म की स्थापना के लिए मैं आता हूँ संभवामि युगे युगे। और युग युग में जन्म लेता हूँ।